अक्सर जब आपको जम्हाई आती है तो आपके मन में सिर्फ यही सवाल आता है कि रात में आपकी नींद पूरी नहीं हुई है, लेकिन यह आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी होती है। सिर्फ रात को नींद पूरी ना होने से ही जम्हाई नहीं आती है, बल्कि अन्य कारणों से भी आपको जम्हाई की समस्या होती है। आइए जानते हैं जम्हाई आने के अन्य क्या कारण होते हैं जिससे आप अभी तक अनजान हैं। लेकिन आज हम आपको इस बात से रूबरू करवाएंगे कि सिर्फ नींद से ही नहीं, आपके शरीर में अन्य कारणों से भी आपको जम्हाई की समस्या आती है। जी हाँ, नंबर 1, शरीर में पानी की कमी होने के कारण भी आपको जम्हाई अधिक आती है, तो बेहतर होगा आप पानी का भरपूर सेवन करें। हालांकि आप एक दिन में 7 से 8 गिलास पानी का सेवन करना ना भूलें, जिससे आप जम्हाई की समस्या से बचे रहें। नंबर 2, इसके अलावा शरीर में ऑक्सीजन की कमी के कारण भी आपको जम्हाई आना लाजमी है। इसके लिए आप खुले आसमान के नीचे 5 से 10 मिनट वॉक अवश्य करें। ऐसा करने से आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी नहीं होती। नंबर 3, इसी के साथ आगे आपको बताते चले कि जम्हाई ज्यादा आने का कारण आपका गलत खान पान भी होता है, जिसके कारण आपको जम्हाई आने की संभावना बनी रहती है। बेहतर होगा आप डाइट में फलों को शामिल करें और हरी साग सब्जियों को शामिल करना ना भूलें, जिससे आपको भरपूर मात्रा में पौष्टिक तत्वों की प्राप्ति हो सके, साथ ही आप जम्हाई की समस्या से निजात पा सके। क्यूरन हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।